हाय दोस्तों, मेरा नाम है रवीश और मैं लेके आया हूँ आपके लिए अपना पहला यूट्यूब वीडियो इस खूबसूरत एप्पल वॉच सीरीज 4 के साथ। इस वॉच का मुझे बड़ी बेसब्री से इंतज़ार था। यूएस में ये वॉच जो है लॉन्च हुई थी 22 सितंबर को। इंडिया में अभी ये लॉन्च नहीं हुई है। 19 अक्टूबर को जो है इंडिया में लॉन्च होने जा रही है। और मैंने ये जो वॉच मंगाई है अपने फ्रेंड से यूएस से। और इंडिया में 19 अक्टूबर को ये लॉन्च होगी। लेट्स स्टार्ट विद द अनबॉक्सिंग ऑफ दिस वॉच। हैं इसको यूज़ कर सकते हैं सिर्फ आईफोन के साथ। और एप्पल ने ये जो वॉच लॉन्च की है 40 mm में करी और 44 mm में, जबकि जो पिछली सीरीज़ 3 थी वो लॉन्च की थी 38 mm और 42 mm में। आप जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने ये सीरीज़ 4 मंगाई है 44 mm में, सिल्वर एल्यूमिनियम केस के साथ, वाइट स्पॉट बैंड के साथ। इसका बैंड आप कभी भी चेंज कर सकते हैं। चलिए इसको ओपन करते हैं। और जैसे आप देख सकते हैं इसकी कितनी धांसू ज़बरदस्त सी पैकिंग है, धांसू सी पैकिंग है। चलिए मैं इसको हटाता हूँ। ये बड़े आराम से ये पॉलीथीन हट गई है। पहले चाकू छुरियों का इस्तेमाल होता था इसके लिए, लेकिन अब इसकी ज़रूरत नहीं है। एप्पल ने इसमें बहुत अच्छा काम किया है। और यहाँ पे अगर आप देखें, एक इसको मैंने हटाया, यहाँ से इसको हटाया और ये बॉक्स टैंटड़ा है ऐसे खुलता है। क्या ज़बरदस्त पैकिंग है इसकी। जैसे आप देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त पैकिंग। ओह ये क्या है, इसमें तो 2 पैकिंग है, हर बार की तरह एक नहीं, 2 बॉक्सेस हैं इसमें। जैसे आप देख सकते हैं ये है स्पोर्ट बैंड के लिए, इसका बैंड के लिए, और ये है इसकी वॉच के लिए। चलिए इसको अभी हम रखते हैं यहाँ पे साइड में और वॉच को खोलते हैं। टुडुश, वाह, अरे वाह। इस बार एप्पल ने इसके साथ एक केस भी दिया है इसकी प्रोटेक्शन के लिए। चलिए इसको हम बाद में देखते हैं, उससे पहले देखते हैं ये वाला सेक्शन। यहाँ पे लिखा है डिज़ाइन बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया। ये इसका है पेपर वर्क, इसके अंदर कुछ पेपर्स हैं, स्टिकर नहीं है। एप्पल हमेशा अपने प्रोडक्ट के स्टिकर थे, स्टिकर नहीं है। चलिए कॉस्ट सेविंग कर ली उन्होंने यहाँ पे। ये इसका चार्जर है, क्योंकि ये यूएस से मंगाई है इसलिए इसका चार्जर ऐसा है। मुझे इसका एक एक्स्ट्रा प्लग लेना पड़ेगा इंडियन प्लग्स में लगाने के लिए। ये है इसका चार्जर केबल। इसके ऊपर आपको अपनी वॉच इस तरीके से रखनी है और ये फिर चार्ज होना शुरू हो जाएगी। इसको ओपन करते हैं। वाह, लुक एट दिस, क्या ज़बरदस्त लग रही है ये वॉच। और इसका जो साइज़ है पहले से बहुत बड़ा कर दिया गया है। देखिए मैं आपको इसको आराम से इसकी फिनिशिंग दिखाता हूँ। पीछे बिल्कुल सेरेमिक फिनिशिंग दे दी गई है इसकी। साइड में इसके ये साइड में इसके देखिए ये जो रिंग है, इसको आप ऐसे स्क्रॉल कर सकते हैं। ये इसका एक माइक्रोफोन है, यहाँ पे दे रहा है आपको एक बटन, और यहाँ पे 2 हैं स्पीकर फ़ोन। और एप्पल ने इस पर दावा किया इसमें ज़्यादा तेज़ आवाज़ है। आप इसकी फिनिशिंग देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त ये वॉच लग रही है, बहुत ही खूबसूरत है। मेरा तो बस मन कर रहा है मैं इसको फटाफट से पहन लूँ। बट उससे पहले इसका सेकंड बॉक्स जो है इसको ओपन करते हैं। जैसे ओपन विद द बैंड, देखते हैं इसके बैंड में कैसे है, ये कैसे खुलेगा, ये खुलेगा, ये से ऐसे। ओह यहाँ पे भी कुछ पेपर वर्क है, लुक एट दिस। ओके, तो ये 2 बैंड इन्होंने दिए हैं, एक स्मॉल साइज़ है और एक है लार्ज साइज़। सो मेरी कलाई थोड़ी छोटी है तो शायद मुझे स्मॉल साइज़ का बैंड आएगा। लेट्स सी, मैं वैसे एक बार लार्ज निकाल के देख लेता हूँ। और इसको इंस्टॉल करना जो है बहुत ही आसान है। यहाँ पे इसको इस तरीके से पकड़ के ऐसे लगा दिया जाता है। और ये दूसरा बैंड, ओह ये वॉच ऑन भी होगी बैंड लगाते लगाते। लेकिन इसके बारे में मैं आपको, इसके जो फीचर्स हैं इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। अभी सिर्फ ये वीडियो में मैं बनाना चाहता था अनबॉक्सिंग को लेके। बहुत ही प्यारी, बहुत ही खूबसूरत वॉच ये लग रही है। एक बार मैं अपनी कलाई पे पहन के देखना ज़रूर चाहूँगा इसको। बहुत ही खूबसूरत लग रही है ये वॉच। चलिए
इस वीडियो को मैं यहाँ पे एंड करता हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इसके यूसेज के बारे में, इसके फीचर्स के बारे में आपको डिटेल में बताऊँगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। अपना ध्यान रखिए। मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में।